मैं भी आ गई हूँ तो थोड़ा सा थ्रेडिंग कर लूँगी, थोड़ा सा आप लोग से भी शेयर कर दूँगी। थोड़ा सा थ्रेडिंग बनवाऊँगी तो आप लोग से भी शेयर कर दूँगी। ओके, तो वीडियो में बने रहिए। आज मैं ब्यूटी पार्लर का सामान, यहाँ पे इयररिंग, यहाँ पे देखिए क्या क्या रखा हुआ है। तो मैं सोची थोड़ा आप लोग से शेयर कर दूँ। यहाँ पे क्लचर मैं लूँगी यहाँ से, ये भी क्लचर है। ये नेल पॉलिश, छोटा सा ब्यूटी पार्लर है तो मैं सोची आप लोग से दिखा दूँ। ये ब्यूटी पार्लर है, यहाँ पे मैं हूँ। आइए आइए। कहाँ चले थे? आ गए डॉक्टर के पास गए तो उनका तो बुखार बहुत, तो वो दिखा के आए हैं। तो वो बोल रहे कि चलो आज मत बनाऊँ, लेकिन प्लीज़ बनवा दीजिए, इतना बढ़ गया। देखिए बढ़ गया ना बहुत। क्या करे, क्या करेंगे? ये काम तो बहुत टफ है। किससे बात कर रही है? किससे बात कर रही है? बोल रहे थे फोन कर लो ना, पूछ लो ना। हम लोग खुलाए होगा, देर हो गया ना। अब शेप मिल जाएगा। उधर तक आईब्रो आधा खत्म में था, अभी पूरा जब हो जाएगा ना, बढ़ गया जो नहीं हो जाएगा। इसलिए हम सोचे थे पूरा बढ़ जाएगा ना तभी आएंगे बनवाने। फेशियल कराने का मन करता है, लेकिन क्यों नहीं कराते जानते हैं भाभी? एक तो बीमारी आदमी है और उसको हम केमिकल लगाएंगे, इन्फेक्शन हो जाएगा। कल कि एक बार हम करवा लिए ना डिब्रूगढ़ में, जी कोरोना हो गया था, उसका बाद ना ठीक हो गए कोविड से। तो उसके बाद 1 महीना डिब्रूगढ़ में ही थे, तो वहीं पे ये बोले क्या फेशियल चलो करा देता है, मुँह कैसा हो गया है। करवाए ना, हमारा तो मुँह में पूरा घाव। तब से हम ना डर लगता है कराने के लिए, नहीं करवाते। हमको सूट नहीं किया शायद। हाँ हाँ हाँ, पूरा घाव, मुँह में दाग दाग। तब से तो मुँह में इतना दाग हो गया। तो इतना हुआ तो दिख रहा है ना, और ज़्यादा से बड़ा दुखता है। तनका होने से बनवा लेना चाहिए ना।
टाइम नहीं मिलता ना, काम चले जाते हैं, फिर उधर डायलिसिस चले जाते हैं, कहाँ टाइम मिलेगा। थोड़ा सा क्या हो गया, डायलिसिस हो गया था तो बहुत भोंक हो जाता, झड़ने लगता है। तब जानबूझकर नहीं खजुआते कि झड़ जाएगा तो बेकार लगेगा। मौसम चेंज हुआ है, पति का तबीयत ठीक नहीं है, उन्हीं को डॉक्टर का पास लाए थे, देखा उखा दिए, दवाई दिए। बुखार सर्दी खांसी। उस दिन जो अब जा रहे थे बाइक से, मैं नीचे में खड़ी थी, मैं देखी आपका हमेशा पालक खुला है कि हम यही बनना है। बाप रे बाप, हम उधर उधर कभी कभी जाए भी नहीं। खुला ही रहता है, कभी कभी मतलब अकेला आदमी ना सब कुछ करना पड़ता है ना। अबे बेटा बेटे के कुछ हुआ तो लेकर जाओ, आप कौन ले ले, जाओ। हाँ कोई तो नहीं है ले जाने वाला। ये बात तो ठीक है। इसीलिए ना अब कभी तो बंद करके जाना ही पड़ता है। अब फैमिली में कुछ हुआ तो सब तो साथ में ही है, अब नहीं जाने से भी सबको बुरा लगता है, नहीं आना आना तो जाना पड़ता है। कुछ पढ़ने से तो जाना पड़ेगा ना। अभी कल में ही भैया का घर में सोचा कल में तो उनके घर में काका पूजा था। तो बोल कर गई थी ठीक है, कल 5 दिन था, इसीलिए हम तो पूजा का कर नहीं सकते, इसलिए इतना जोर नहीं किया। तो मैं तो देखते आऊँगी, ठीक है। तो 1 बजे गई, खा पी कर 4 ही बजने वाला हो गया। आई कि नहीं दुकान? आई, फिर आई तो दुकान खोले। 1:30 बजे से गई, पूजा का तो कुछ करना ही नहीं था, फोरहेड कर दी। हाँ अब गई तो जो 1-2 आदमी था, मतलब घर का आदमी सब खाना वाना खिला उला कर, उसके बाद लड़की को भेज दे सुबह ही, जाओ तुम करवा देना जो जो करना है। आप तो हाँ तो खाना वाना खिलाई उलाई, थोड़ा देर बैठी, खाना वाना खाई, 4 बजे फिर दुकान पर आ गई। एक बात बोलेंगे, आप इतना अच्छे से मसाज कर देती है ना, लेकिन उसका दुकान ज़्यादा हम थ्रेडिंग बनाने वाला को नहीं देखते, ज़्यादा क्या हेयर स्ट्रेट करने वाला है। इसमें देखिए एक ये देखिए मुँह पतला ही था, देखिए आपको देखिए ये वाला देखिए मोटा नहीं लग रहा है। नहीं इधर ऊपर में ना थोड़ा कम है जो, इसलिए ये मोटा लग रहा है। ऊपर में काट देने से ये खराब हो जाएगा। ये इस बार खराब हुआ था ना, यहाँ ऊपर में कम था जो, ना मैंने इधर एक लाइन आउट जाएगा तो देखिए ना, तो देखिए अच्छा सा मोटा लग रहा है, आप देख के पढ़िएगा।
यहाँ देख रही ठीक है ना? नहीं जाएगा, नहीं ये ले जाना सकता है ना उनको। एक बार खराब हो जाने से ना ठेली बहुत दिक्कत होता है। लेकिन बना दी तो आप पूरा खराब हो गया बनी। किसी किसी का है एक बार खराब होगा 6 महीने तक मैं ठीक करे इसको। हाँ हाँ 6 महीना लग ही जाता है, जिसका नहीं होता है